वीडियो शुरू होने से पहले बताना चाहूँगा, आप अपने ईयरफोन पे लिखे एल को अपने लेफ़्ट साइड में और आर को अपने राइट साइड में लगा लीजिए। अजय और विशाल दोनों भाई दिल्ली से बनारस जा रहे थे अपने पिताजी की अस्थियों का बनारस की मणिकर्णिका घाट पर विसर्जन करने। रात का सफ़र था और दोनों अपनी अपनी बर्थ पर सो रहे थे कि तभी ट्रेन झटके लेते हुए रुकी और अजय की आंख खुल गई। उसने बाहर झांक कर देखा तो ट्रेन एक गांव के बीच में रुकी हुई थी। अजय ये सोच ही रहा था कि ट्रेन क्यों रुकी है, तभी टीसी उसके सामने से आता दिखा। टीसी से पूछा तो पता चला कि आगे एक मालगाड़ी पलट गई है, इसी वजह से ट्रेन रुकी है। इस वक्त रात के 3 बजे थे। अजय ट्रेन के वॉशरूम के पास ही गया था, लेकिन जब उसकी नज़र बाहर की ओर पड़ी तो ना जाने क्यों वो ट्रेन से उतरकर बाहर निकल गया। और जब अजय ट्रेन से उतरा तो धीमी चांदनी में उसने देखा कि पूरा गांव ऐसा काला पड़ा हुआ था जैसे किसी ने पूरे गांव को एक साथ जला दिया हो। पूरे गांव में एक अजीब सी खामोशी थी। जिस काम के लिए अजय ट्रेन से उतरा था पहले वो किया, फिर इधर उधर घूमने लगा और वहीं उसकी नज़र एक घर पर पड़ी जो अकेला ऐसा घर था जिस पर कोई कालोच के निशान नहीं थे। इस घर में कोई है या नहीं ये देखने अजय उसकी तरफ बढ़ ही रहा था कि उसकी पीठ पर किसी ने हाथ रखा। अजय घबराते हुए पीछे पलटा तो देखा विशाल पीछे खड़ा था। भाई यहाँ क्या कर रहा है? इतनी देर से ढूंढ रहा हूँ तुझे। अजय ने फ्लैश ऑन करने के लिए फ़ोन निकाला और जब नज़र स्क्रीन पर पड़ी तो देखा इस वक्त रात के 4 बज रहे थे। अजय का पूरा शरीर पसीने से तरबतर हो चुका था, क्योंकि उसके हिसाब से लगभग 10 या 15 मिनट ही हुए होंगे ट्रेन से उतरे। और दूसरे ही पल उस घर से किसी लड़की के रोने की आवाज़ सुनाई दी। दोनों को लगा शायद यहाँ कोई रास्ता भटक गया होगा, तो दोनों घर के अंदर घुसे। अंदर का नज़ारा देख दोनों की हालत ऐसी हो गई कि अगर दोनों को काटो तो खून नहीं, क्योंकि उस एक आवाज़ के साथ साथ और भी आवाज़ें जुड़ गई। और अब तक जहाँ पूरे घर में कोई नहीं था वहाँ पूरा परिवार था। उस घर में जो मानो अजय और विशाल वो देख नहीं पा रहे हो और अपने रोज़मर्रा के कामों में व्यस्त थे। दोनों अपनी अपनी जगह खड़े बस ये सोच ही रहे थे कि ये सब क्या है, कि तभी अचानक से सारी चहल पहल एकदम से थम गई और सारी रौनक भी। उस परिवार के सारे सदस्यों ने अजय और विशाल की तरफ घूरते हुए देखा तो दोनों की जान हलक में अटक गई, क्योंकि अब तक जहाँ किसी पर कोई खरोच नहीं थी वहीं अगले ही पल सारे सदस्यों का पूरा शरीर जला हुआ था। वो सब अजय और विशाल की तरफ देखकर बोल रहे थे, उस गांव का राज आखिर क्या था और इस सब घटना के बाद अजय और विशाल का क्या हुआ, ये जानने के लिए जुड़े रहिए पुरानी किताब के साथ। गाइस, अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज इस वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें और ज्यादा से ज्यादा इस वीडियो को शेयर करें और कमेंट बॉक्स में इस वीडियो का बेस्ट पार्ट बताइए। और ऐसी ही कहानियाँ सुनने के लिए जुड़े रहिए पुरानी किताब के साथ।